जय हिंद। नमस्कार दोस्तों, मैं भंवर सिंह राजपुरोहित, भूतपूर्व सैनिक। एक परसों की बात है कि मैं किसी गांव से गुजर रहा था पैदल, और एक अंकल और आंटी जी लड़ रहे थे। अंकल ने दारू पिया हुआ था और वो दारू के नशे में धुत आंटी जी को मार रहे थे, गिरा रहे थे। तो मुझे ये कुछ नज़ारा अच्छा नहीं लगा और मैं अंकल के पास गया और अंकल को पकड़ के गांव की तरफ ले आया। जब मैं अंकल को ला रहा था तो अंकल ऐसा बोल रहे थे कि हमारे गांव में ले जा रहे, गांव के लोग पीटेंगे। लेकिन विडम्बना की बात यह है, ये सब नज़ारा देखते हुए गांव के लोग कोई कुछ बोल नहीं रहा था। ये सब तमाशा देख रहे थे। मुझे ऐसा लगता है कि हम लोगों के अंदर इंसानियत ख़त्म सी हो गई है और हम सब तमाशा और ड्रामा देखने में मशगूल हो जाते हैं। कोई भी ऐसा बंदा नहीं था जो आगे आए और इस चीज़ को रोके। तो मैंने बोला कि ये सब चीज़ें ठीक नहीं हैं। किसी को तो आगे आना होगा इस समाज के लिए, इस समाज को बदलने के लिए, अच्छे कार्य के लिए, समाज सेवा के लिए। तो उसके बाद गांव वाले बोलते हैं कि क्या हुआ। मैंने बोला कि दुनिया गोल है, पता सबको था। तो उसके बाद गांव वाले बोले, सर आप बहुत अच्छे आदमी हैं। मैंने बोला बात अच्छे और बुरे की नहीं है। ये सब चीज़ें आपको मजाक लग रही होगी, तमाशा लग रहा होगा, लेकिन मेरे लिए बड़ी हैरानी की बात है। ऐसी चीज़ें मुझे हैरान करती है। इस समाज में कहीं भी हो, हमारे देश में कहीं हो या दुनिया में कहीं भी हो, अच्छे लोगों को आगे आना चाहिए। इन तमाम चीज़ों के लिए, अच्छे काम के लिए आगे आना ही चाहिए। ये अच्छे काम है। लेकिन इस भागदौड़ की ज़िंदगी में किसी को क्या फ़र्क पड़ता है? किसी को किसी से क्या लेना देना है? हमें क्या मतलब है? ये सब चीज़ें लोगों के लिए ऐसी हो सकती है, लेकिन मेरे लिए बहुत बड़ी चीज़ है। मैं इन सब तमाम चीज़ों को दिल से देखता हूँ, सुनता हूँ, समझता हूँ। मुझे ऐसा लगता है ये सब चीज़ें बहुत खतरनाक है। ये ऐसे तमाशे किसी को देखने नहीं चाहिए। आगे आना चाहिए, लोगों को समझाना चाहिए। मैंने उस अंकल को समझाया कि अंकल ठीक नहीं है, ऐसा नहीं करना चाहिए, ये अच्छी बातें नहीं है। तो ये इतनी सी बात थी, लेकिन इसके पीछे क्या है क्या नहीं है और आप सब जानते ही होंगे। ये बहुत बड़ी चीज़ है और बहुत खतरनाक है। अपने में सीमित रहना छोड़िए, इस समाज के लिए आगे आइए। कुछ बोलना लिखना सीखिए, अपने लिए नहीं, इस भारत देश के लिए, भारत के लोगों के लिए। भारत के लोगों से ही भारत बनता है। और इसके आगे एक बात और कहूँगा कि केवल भारत के लिए नहीं, इस दुनिया के लिए। कौन आएगा? किसी को तो आगे आना होगा। दुनिया की तरफ मत जाइए। लोग क्या कहेंगे, लोगों का काम है कहना। मैं कभी भी ये नहीं सोचता कि लोग क्या बोलेंगे, क्या कहेंगे, क्या सोचेंगे। मैं ऐसा कभी सोचता नहीं। मेरे दिल में जो आता है वो मैं करता हूँ। ऐसी बहुत सारी बातें हैं, ढेर सारी बातें हैं। कभी फुर्सत में आपसे बात करेंगे। ये रात का समय है, टाइम तो अंदर लाइट बंद है इसलिए दिखाई दे नहीं रहा है। शायद हाँ, इस मोबाइल में दिखाई दे रहा 1:44। इसलिए मेरी तमाम लोगों से गुजारिश है कि जहाँ कहीं भी आप रहते हैं, उस समाज में किसी लोगों के घर के तमाशे मत देखिए।
उस तमाशे को शांत करने का प्रयास कीजिए। आपको उसमें वो सुकून मिलेगा, आप खुद को एहसास नहीं इस बात का। ये मेरी बात याद रखिए, मैं यहाँ ज्ञान देने नहीं आया, लेकिन मेरे दिल की आवाज़ है। इसलिए मैं चाहता हूँ कि मेरे दिल की आवाज़ आप तमाम लोगों तक पहुँचे। शुक्रिया। जय हिंद, जय भारत।